हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी। परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट सोल्विन कोल्ड टैबलेट। आज हम बात करने वाले हैं सोल्विन कोल्ड टैबलेट के बारे में। तो जिसमें सबसे पहले हम जानेंगे इस टैबलेट के वर्क के बारे में कि इस टैबलेट को लेने के बाद में हमारी बॉडी पर किस तरह से ये वर्क करती है। एंड देन उसके बाद हम जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं, यानी इस टैबलेट को लेने के बाद में हमारी बॉडी पर किस तरह से इसकी हानियाँ होती हैं, यानी ये नुकसान पहुंचा सकती है, और क्या इसके डिसएडवांटेज रहते हैं, यानी इसके क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं। और उसके बाद में लास्ट में हम जानेंगे इस टैबलेट के यूजेस के बारे में कि मेनली इस टैबलेट का यूज क्या रहता है, या हम कह सकते हैं कि किस किस डिजीज़ में यानी किस किस बीमारी में इस टैबलेट को डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो इन सभी टॉपिक को आगे हम कवर करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। जैसे कि मैंने आपको बताया था, सबसे पहले जानेंगे इस टैबलेट के वर्क के बारे में कि ये टैबलेट क्या होती है और इसका क्या मेनली वर्क रहता है। तो सोल्विन कोल्ड टैबलेट ये तीन कॉम्बिनेशन यानी तीन टैबलेट के कॉम्बिनेशन से मिलकर के बनी है, जैसे कि क्लोरफेनिमिन, पैरासीटामोल और फिनाइलफेरिन, जो कि रिलीफ देती है कॉमन कोल्ड सिस्टम में। अगर किसी पेशेंट को कॉमन एलर्जी होती है जो कि रिलीफ देती है, लाइक रनी नोज, वाटरी आइज एंड के वर्क करती है। फिनाइल फ्राइन एक नेजल डिकंजेस्ट होती है जो कि छोटी ब्लड वेसल्स को संग्रह कर देती है, जिससे नाक बंद होने या बंद होने की समस्याओं में से राहत मिलती है। तो ये हमने आपको बताया था इस सोल्विन कोल्ड टैबलेट के वर्क के बारे में। अब हम जानेंगे इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस टैबलेट के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और इस टैबलेट को लेने के बाद में हमारी बॉडी पर इसके क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं, यानी कि इस टैबलेट की हमारी बॉडी पर क्या क्या प्रभाव पड़ सकते हैं। तो जैसे कि साइड इफ़ेक्ट जो इसके अंदर सबसे पहला होता है कि इस टैबलेट को लेने के बाद में कुछ पेशेंट को क्या होता है कि वॉमिटिंग होने की चांसेस बढ़ जाते हैं या नोजिया भी हो सकती है, और साथ ही साथ उसके अब्डोमिनल पेन यानी पेट में दर्द होने की भी समस्या देखी जा सकती है। और उसके साथ में क्या होता है कि इसमें डायरिया भी बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं, वॉमिटिंग होता है, नोजिया होता है, अब्डोमिनल पेन होता है और इसके डायरिया भी होता है। तो ये सभी साइड इफ़ेक्ट होते हैं हमारे सोल्विन कोल्ड टैबलेट के। आगे हम नेक्स्ट अब बात करेंगे इस टैबलेट के यूजेस के बारे में कि मेनली इस टैबलेट का क्या यूज़ रहता है और हम इस टैबलेट को किस किस बीमारी में यूज़ कर सकते हैं, यानी डॉक्टर लोग किस बीमारी में इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं टू द पेशेंट। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इस टैबलेट के यूजेस के बारे में। तो इसका जो मेनली यूज़ रहता है, ये कॉमन कोल्ड में आप इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, जैसे कि किसी को खांसी का होना या कॉमन कोल्ड जैसे सिम्टम्स देखे जाते हैं, खांसी हो जाती है, नज़ला हो जाता है, ज़ुकाम हो जाती है, तो उस कंडीशन में ये टैबलेट को हम प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, या कह सकते हैं दिस टैबलेट इज़ यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ कॉमन कोल्ड, यानी कॉमन कोल्ड में भी इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, टेक केयर, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग मी। अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए मेडिसिन के अंडर, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।